नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे अच्छा सिरप के बारे में, जो कि हालांकि सांस की दिक्कतों के लिए इस्तेमाल किया जाता है और यह सूखी खांसी या बलगम को पतला करके बाहर करता है, जो गले को ठंडक और राहत देता है। और इसकी खुराक है छोटे बच्चों के लिए 2 से ढाई ml दिन में 3 बार और बड़ों के लिए है 5 से 10 ml 3 बार। इसे आप डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं। हालांकि इसको गर्भवती महिला बिना डॉक्टर की सलाह से ना लें।